दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि वर्ल्ड वार में अमेरिका ने 500 से अधिक पक्षियों को संदेश पहुंचाने की ट्रेनिंग दी। उसमें से एक जेरेमी नाम का कबूतर जो बहुत से मैसेज सही जगह पहुंचा चुका था, एक मिशन के दौरान उसे गोली लगी और उसे दिखाई देना बंद हो गया। उसके बावजूद भी जो मैसेज दिया गया वो उसने पहुंचाया और उस मैसेज की वजह से 180 से अधिक सिपाहियों की जान बच गई। दोस्तों, ये जानकारी आप सभी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।